कुछ दिनों से ना मुझे नींद बहुत आने लगी है और दूसरी तरफ मेरा भाई बहुत कम सोता है। मैं सुबह भी सो के लेट उठती हूँ और दिन में भी सोती रहती हूँ। यही सब देखकर एक दिन मेरा भाई मुझसे चिल्लाया और बोला, तू 10 बजे तो सो के उठती है और दिन में फिर सो जाती है, तेरे पास करने के लिए कोई काम वाम नहीं है? तो मैंने भी बोल दिया, नहीं है करने को, मैं तो सोऊंगी। फिर भाई कहता है, काम नहीं है तो मैं तुझे काम बता रहा हूँ, उठो और मेरे लिए चाय बनाओ। मैंने भी कह दिया, हाँ हाँ खुद बना लो जाकर, मैं नहीं बनाऊंगी। तो भाई बोलता है, देख मेरे सर में दर्द हो रहा है, बना दे नहीं तो अब तू पिटेगी। फिर मैं बोली, अब तो मैं बिल्कुल नहीं बना रही, तुम्हारे सर में दर्द हो रहा है तो मेरे भी गले में दर्द हो रहा है। फिर भाई बोलता है, मतलब कि तू चाय नहीं बनाएगी? मैंने कह दिया, हाँ नहीं बना। तो कहता है, फिर एक ही सोल्यूशन है, तू मेरा सर दबा दे, मैं तेरा गला दबा दूं।